प्लांट जो पड़ोला नदी है, तो पुलिया से ऊपर तक पानी जा रहा है। फिर कर रही है? ले चलो सर, अपन पैदल पैदल चले, ये ले जाएगा गाड़ी अपनी। ले भाई, चल भाई। चल आजा। ये नदी है, यहाँ से निकल कर रहे हैं, बहुत तेज बहाव है। लाइट निकाल रहा है। ले जा रहे हैं बाइक ऐसे ही। बहुत बहाव है नदी का, पूरी पब्लिक जमा हुई है। उधर कहाँ जा रहा? बाइक वाला बाल बाल बच गया अभी। पब्लिक जमा है, इंतजार कर रही है कि नदी कब उतरे। पानी तो है, पानी का है। घुस गया पानी उसमें।